क्या आपको पता है करीब 7 करोड़ साल पहले सांपों के भी पैर पाए जाते थे। दरअसल स्नेक यानी कि रेप्टाइल्स मतलब रेंगने वाले जीव धरती पर करीब 30 करोड़ साल पहले भी पाए जाते थे। और ये डायनासोर्स के युग में भी थे और डायनासोर्स के खत्म हो जाने के बाद भी धरती पर बच गए थे। लेकिन इनकी कुछ प्रजातियों को पैरों के कारण बिल में घुसने और पानी में तैरने में प्रॉब्लम हुआ करती थी, जिसके कारण इन्होंने अपने धीरे धीरे पैर ही गायब कर दिए और सांपों में तब्दील हो गए।